क्या आप जानते हैं अमेरिका में मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ डिवोर्स आफ्टर इनफिडिलिटी स्नोरिंग है। इंडिया में भी स्नोरिंग बहुत कॉमन है, पर ये स्नोरिंग होता क्यों है? तो मोस्ट कॉमन कॉज 5 रीजंस। नंबर 1 ओबेसिटी ओवरवेट, नंबर 2 जॉ छोटा होना क्रेनियोफेशियल एब्नॉर्मलिटीज, नंबर 3 हेरिडिटरी या जेनेटिक, नंबर 4 एनवायरमेंटल रिस्क फैक्टर्स, नंबर 5 रेयर सिंड्रोम्स। पर मोस्ट कॉमनली रहता है ओबेसिटी। सो स्टार्ट वॉकिंग एंड डू रेगुलर एक्सरसाइज।